क्या लॉस एंजलिस में आग चैट जीपीटी ने लगवाई थी? इसके पीछे की थ्योरी एकदम राइट है, एंड विच इज हीट। सो बेसिकली चैट जीपीटी एक एआई मॉडल है जिसे बहुत सारी कंपटीशन और कैलकुलेशन करनी पड़ती है। तो इनके जो ये डाटा सेंटर होते हैं वो जनरेट करते हैं बहुत सारी हीट, और उनको कूल करने के लिए सबसे ज्यादा पानी का यूज होता है। लोगों का कहना यही है क्योंकि चैट जीपीटी के डेटा सेंटर इतना पानी कंजप्शन कर लेते हैं कूल होने के लिए, तो आग बुझाने के लिए पानी अवेलेबल नहीं हो पाता है। तुम इसे ऐसे समझो, जो तुम्हारा मोबाइल फोन है, अगर तुम उसके ऊपर ज्यादा पबजी खेल लो तो तुम्हारा फोन हीट हो जाता है। जो तुम्हारा चैट जीपीटी का एआई मॉडल है वो भी 100 वर्ड प्रोसेस करने में करीब 1 बोतल पानी खर्च कर देता है, क्योंकि एआई को एक वर्ड समझने में काफी कैलकुलेशन करनी पड़ती है। अच्छा, क्या तुम्हें लगता है इसके पीछे चैट जीपीटी का हाथ है?